बदलते मौसम ने बढ़ाया मरीजों की संख्या। बुखार, खांसी और जुकाम का बड़ा प्रकोप। अस्पताल प्रबंधन हो रहा है नाकाम। बोचाहा से मुमताज आलम की रिपोर्ट। रात की सर्दी और दिन में गर्मी के साथ बदल रहे मौसम से बुखार, खांसी, जुकाम का प्रकोप तेजी से बढ़ रहा है। इससे ग्रामीण क्षेत्रों में मरीजों की तादाद बढ़ने लगी है। प्रखंड क्षेत्र के सुदूर ग्रामीण क्षेत्रों से दर्जनों लोग अपना इलाज कराने सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र बोचाहा पहुंचे और रजिस्ट्रेशन करवाया। ओपीडी में डॉक्टर शंकर साहनी, आरबीएस के चिकित्सक डॉक्टर विनोद यादव, अर्नब प्रकाश सहित अन्य चिकित्सक ने प्रमुख दवाइयों के अभाव में उनका उपचार किया। उन्होंने बताया कि मौसम में बदलाव होने से मरीजों की संख्या काफी बढ़ गई है। ज्यादातर मरीज बुखार, खांसी, जुकाम से ग्रसित हैं। वहीं ग्रामीण क्षेत्र से अपना इलाज कराने आए लखिया देवी, पीयूष कुमार, राजा कुमार, पूजा कुमारी, पंकज कुमार, अब्दुल मजीद, रंजन कुमार सहित दर्जनों ने बताया कि डॉक्टर साहब द्वारा लिखे जा रहे दवा में से एक या दो ही दवा मिल पाता है। गैस की दवा हो, कैल्शियम का टैबलेट, सिट्रीजिन जैसी दवा बाहर से लेने के लिए कहा जा रहा है। वहीं बच्चों की तो एक भी दवा काउंटर से नहीं दिया जा रहा है। प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी डॉक्टर अतुल कुमार ने बताया कि संबंधित अधिकारियों से बात हुई है। दवा शीघ्र ही उपलब्ध हो जाएगा और भी सारी समस्या जल्द दूर की जाएगी।